देखिए फाइबर ऑप्टिक कम्युनिकेशन, अब फाइबर ऑप्टिक जो केबल बन गई तो कम्युनिकेशन कैसे होगी? कम्युनिकेशन क्या होता है? सोर्स पे डेस्टिनेशन। फाइबर ऑप्टिक कम्युनिकेशन इज अ मेथड ऑफ ट्रांसमिटिंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। वही है कम्युनिकेशन का माध्यम। क्या होता है? जब कोई भी इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है उसको ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन कहते हैं। अब ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन है, ऑप्टिकल फाइबर यूज होगी। व्हेन द लाइट रे, अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का। आप स्टूडेंट ध्यान दीजिए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है? ठीक है, व्हेन द लाइट रे इज इंसिडेंट, इंसिडेंट होता है कि डाल दी जाती है किसी भी वायर में। जब लाइट को उठाया जाता है तो उसको इंसिडेंट इन द ऑन द इंटरफेस बिटवीन टू मीडियम। देखिए ये वायर है, क्या बोला गया इसको? कोर। समझ आ रहा है बेटा? ये आउटर स्पेस है। मैं जो यहां से लाइट को डालूंगा तो मेरा जो स्पेस है वो बाहर है और इसका अंदर का स्पेस अलग सा होगा। तो मीडियम कितने बन गए? दो। एक मेरा जिसमें मैं लाइट को अंदर डाल रहा हूँ और दूसरा मीडियम जिसमें ये अंदर जा रही है। तो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हो जाता है कि जब ये रे को किसी वायर के अंदर आपने इंसिडेंट करना है तो वायर प्रॉपर्ली इंसिडेंट हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने 100% किसी रे को अंदर इंफॉर्मेशन को दिया और 20% इंफॉर्मेशन ही उस वायर में से गई, बाकी वापस आ। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत बन जाता है कि आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन किसी ऑप्टिकल फाइबर केबल के वायर में जाए। तो सिद्धांत कौन सा है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, TIR। ठीक है जी। ये सिद्धांत क्या कहता है? ये सिद्धांत ये कहता है कि जब ये देखिए दो मोड लिए, एक मोड ये वाला जिसमें लाइट को किसी वायर में डाला जा रहा है, दूसरा मोड ये। जब भी लाइट को इंसिडेंट किया जाता है तो आपकी लाइट क्या होनी चाहिए? वापस आनी चाहिए। ये वायर है, आपकी लाइट अंदर गया तो बाहर नहीं जानी चाहिए। पॉइंट यही है, आपकी सारी लाइट अंदर रहनी चाहिए। तब उसको क्या बोलेंगे? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अगर आपको कोई रे आपने अंदर किया, किसी बोर्ड में डाला, वायर में डाला, वो बाहर चली गई, तब उसको क्या बोलेंगे? आपकी इंफॉर्मेशन क्या होगी? लॉस्ट। आपकी इंफॉर्मेशन लॉस्ट होगी। पॉइंट समझ आ रहा है मेरा? आपकी इंफॉर्मेशन क्या चाहिए? सारी की सारी आपकी अंदर चाहिए। तो क्या करते हैं हम? मेक श्योर करते हैं कि जो भी मटेरियल हम ले रहे हैं, जिस तरह का मटेरियल हम ले रहे हैं, उसका जो रिफ्लेक्शन इंडेक्स हो वो क्या हो? हाई। देखिए एट एन एंगल, मैं बताता हूं, इधर देखिए, इधर क्लियर है। The phenomena of total internal reflection occur at an interface between two dielectric of different reflective indexes only when, जब इसका एंगल, एंगल एक मीडियम है, इसका एंगल किसके ग्रेटर हो? क्रिटिकल एंगल। आपने सिंपल कंसेप्ट में याद रखना, जो भी रे आप यहाँ ले इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। ये मेन रे है ना आपकी, इसका जो एंगल हो वो इस क्रिटिकल एंगल से क्या होना चाहिए? ज्यादा। एंगल आपका, इसका एंगल थोड़ा ज्यादा होना चाहिए ताकि सारी रे से जब टकराए तो कहां जाए? वापस। पॉइंट समझ आ रहा है बेटा? इसको क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर देन एंगल ऑफ क्रिटिकल एंगल। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ये बताता है कि जब भी आप किसी मोड में, आप मान लीजिए पेन लीजिए, पेन, हाँ, ये एक देखिए, ये होलो पाइप, अंदर क्या है? कोर और बाहर का सर्कल। ये कोई रे है, समझ आ रहा है? ये रे। अब मुझे इस रे को वायर के अंदर डालना है, तो मैं किस तरह का एंगल यूज करता हूं ताकि सारी की सारी रे अंदर जाए। ये पॉइंट है। अगर मैं एंगल को थोड़ा सीधा कर दूंगा तो क्या होगा? या तो रे ट्रैप्ड हो जाएगी या तो रे जाएगी तो बड़ी आधी जाएगी, कि आधी अंदर जाएगी आधी बाहर जाएगी। बहुत क्रूशियल होती चीज। तो मेरा ये एंगल कैसा रहे? इस तरह का एंगल रहे, इस तरह का रहे, इस तरह का रहे, किस तरह का एंगल रहे, ये आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहलाएगा।
तो एंगल क्या होना चाहिए जिसमें एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर देन किसका, क्रिटिकल एंगल। पॉइंट समझ आ रहा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर देन क्रिटिकल एंगल। पॉइंट समझ आ रहा है, जब एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर हो क्रिटिकल एंगल के, तब क्या होती है, सारा का सारी इंफॉर्मेशन आपकी वायर में जा रही है। पॉइंट समझ आ रहा है, वेरी गुड। ये आपका हो गया। हाँ, अब नेक्स्ट टॉपिक आता है कि ये जो फाइबर केबल है ये किसकी बनती है, किसकी बनती है तो बता दिया, कितने टाइप की होती है। ये जो फाइबर केबल है कितने टाइप की होती है, बेसिकली दो टाइप की होती है। एक होती है सिंगल मोड या स्टेप इंडेक्स फाइबर, दूसरी होती है ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर। ये जो केबल है ये कितने टाइप की बताई, स्टेप इंडेक्स या तो ग्रेडेड इंडेक्स। देखो जैसे पेन होते हैं, क्या तो पेन होते हैं, जैसे मेरे पास एक इस तरह का पेन है जिसमें दोनों तरह से है, और एक तरह का पेन है मेरे पास इस तरह का, इसमें मानो पीछे से ओपन नहीं होता है, तो ये दो टाइप के पेन होंगे। सिमिलरली जब हम केबल की बात करते हैं तो एक होगा स्टेप इंडेक्स केबल, दूसरी होगी ग्रेडेड इंडेक्स। क्या डिफरेंस, छोटे छोटे देखेंगे हम। स्टेप इंडेक्स होगी, देखिए जब इनपुट वही है कि जब उस रे को आप एंगल किसी एंगल से अंदर डालते हैं तो क्या होगा, वो स्टेप में जाएगी। पहला स्टेप टकराई वापस आई, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप, मतलब स्टेप में जाएगी। समझ आ रहा है, इसको वायर का इस केबल का नाम क्या डाल दिया, स्टेप इंडेक्स केबल। समझ गए, ये इसका वो डायामीटर है कि कितना डायामीटर होगा, छोटा है कि बड़ा है, ठीक है। अब स्टेप इंडेक्स है, इसके बाद आता है स्टेप इंडेक्स सिंगल मोड, जहां पर हमें बहुत एफिशिएंट इंफॉर्मेशन चाहिए, बिल्कुल स्टिक, वहां पे हम सिंगल लेते हैं, सिंगल रे लेते हैं। ऐसे तो बंच ऑफ रेज आती है ना बेटा, ये तो सिंगल बता रहा हूं, ऐसे बंच ऑफ रेज होती है, बंच होता है गुच्छा, ऐसे सिंगल बता रहा हूं, ऐसे बहुत सारी रेज आती हैं, बहुत सारी, ठीक है जी। अब देखो इस बड़े से होल में सिंगल वायर थोड़ी जाएगी, सिंगल रे थोड़ी जाएगी, बहुत सारी जाएगी। पर ये होती है जब हमारी इंफॉर्मेशन, जैसे टेलीफोन, तो जहाँ पे जब हमें बिल्कुल एक्यूरेट इंफॉर्मेशन चाहिए तब हम इसको यूज नहीं करते हैं, तब हम क्या यूज करते हैं, सिंगल स्टेप इंडेक्स सिंगल कोड। और सिंगल कोड देखो इतनी सी इंफॉर्मेशन लेकर जाता है तो ये कॉस्ट को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। इसलिए बहुत रेयर जगह यूज करते हैं जहाँ पे सिक्योरिटी हाई चाहिए। सिंगल मोड बहुत नाजुक सी चीज है। सेकंड आता है ग्रेडेड इंडेक्स, ये होती है ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर। स्टेप इंडेक्स देख लिया आपने, ये आ गया ग्रेडेड इंडेक्स। इसमें क्या होता है, इसमें जितना जितना हम सेंटर पॉइंट ये है, जितना जितना ऊपर जाते हैं हमारी स्पीड कम हो जाती है। जब हम इस सेंटर लाइन के नजदीक होते हैं हमारी स्पीड ज्यादा होती है, सेंटर लाइन के दूर होंगे तो हमारी स्पीड कम हो जाएगी। तो इसमें ग्रेड चलता है ऐसे ऐसे, ठीक है जी, ऐसे पॉइंट एक जहाँ पॉइंट पे मिलना है तो सेम स्पीड से मिलेंगे, पर ये ग्रेडेड में चलते हैं, ठीक है जी। ये दूसरी तरफ की वायर है कि डिपेंड करता है कि आपको किस तरह की वायर चाहिए। दोनों वायर की अलग एडवांटेज है, अलग डिसएडवांटेज है, वो हमारा लंबा कंसेप्ट है और आपको वायर का समझा रहा है। कम्युनिकेशन, एक आगे कम्युनिकेशन का, तो जिसमें मैंने बताया एक सोर्स चाहिए, दूसरा कहाँ डेस्टिनेशन चाहिए। सोर्स मान लेता हूं मैं, मुझे यहाँ की इंफॉर्मेशन पहुंचानी है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर के डीसी ऑफिस में। मैंने एक ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछा दी, आप बाकी सब भूल जाइए। मैंने एक ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछा दी। ऑप्टिकल फाइबर केबल किससे बनती है, सैंड, सिलिका, ग्लास, ठीक है। मेन कंपोनेंट क्या होते हैं, कोर एंड क्लैड। डाटा किसमें जाता है, कोर। सोर्स और इंफॉर्मेशन क्या होगी मेरी, मान लो हेलो हेलो, यहाँ पर बारिश लगने वाली, ये इंफॉर्मेशन मुझे भेजनी है डीसी ऑफिस। हेलो, यहाँ पर बारिश लगने वाली है। इंफॉर्मेशन क्या है, जस्ट फिजिकल क्वांटिटी, साउंड। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलूंगा। जब भी किसी भी साउंड सिस्टम को इलेक्ट्रिकल में बदलना था, कौन सा यंत्र लगता था, माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या है, ट्रांसड्यूसर। तो मैंने ट्रांसड्यूसर लगाया, इसने साउंड सिस्टम को किसमें कन्वर्ट कर दिया, इलेक्ट्रिकल में। आगे जब इलेक्ट्रिकल सिग्नल गया, यहाँ पे एक फोटो डायोड लगा होता है, या इलेक्ट्रिकल टू ऑप्टिकल कन्वर्जन लगा होता है, जो क्या कर देता है, हमारी सारी इलेक्ट्रिकल सिग्नल किसमें कन्वर्ट कर देता है, लाइट में।
एलईडी क्या है? इलेक्ट्रिकल टू ऑप्टिकल कन्वर्जन। लेजर, बचपन में लेजर चलाते थे वो लाइटें, क्या होता है उसमें अंदर क्या डलता है? सेल। सेल में क्या होता है? इलेक्ट्रिकल। अब बटन दबाते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल किसमें बदल गया? लाइट में। सेम यहाँ पे लेजर लगती है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को हमने किसमें बदल दिया? ऑप्टिकल में। ऑप्टिकल बोले तो लाइट, समझ गए? लाइट आया, ऑप्टिकल फाइबर केबल, जो केबल मैंने डाल रखी है, गया उसमें डाटा, फोटो डिटेक्टर। फोटो डिटेक्टर क्या होता है? उल्टा डायोड। इसमें लाइट पहुंच गई, लाइट को किसमें कन्वर्ट कर दिया? इलेक्ट्रिकल में। उल्टा गया, इलेक्ट्रिकल स्टेट सारी वेरिफिकेशन हुई, जो भी मिसमैचिंग थी सारा ठीक किया और डेस्टिनेशन पे डाटा पहुंच गया। दैट इज कॉल्ड ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन।